Copyright disclaimer under Section 107 of the Copyright Act 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, comment, news reporting, scholarship, and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit, educational, or personal use tips the balance in favor of fair use. हेलो गाइस, मैं हूं रसन कुमार और आप देख रहे हैं फ्यूचर टेक इंडिया। तो आज हम लेके आ चुके अपना हीरा 6 प्रो का आउटडोर रिव्यू। वैसे बारिश हो रही थी जिसके कारण मेरा वीडियो नहीं आ पा रहा था। तो वैसे बहुत लोग बोल रहे थे कि इसमें मतलब उस दिन जो साउंड आ रहा था ना, तो वो इन्वर्टर के कारण था। इन्वर्टर पर मैंने बजा दिया था, इन्वर्टर में जो थोड़ा हमिंग साउंड आ रहा था इन्वर्टर के कारण था। वैसे अभी इसको हम लेकर के आए, बहुत भारी है भाई, अगर कहीं ले जाना है वगैरह तो इसमें बहुत दिक्कत होगा। तो आपको ये रहा इसका डमी मॉडल और ये रहा जो इसका मेन मॉडल होता है। तो हम आपको इसमें सॉन्ग सुनाएंगे, मतलब आउटडोर में लगभग पहले था कि हम नीचे से सुनाते थे 100 फीट 50 फीट। तो ये बारिश हो रखा था, उधर पानी है तो नहीं जा सकते, तो क्या यहीं से सुना देते आपको, यहाँ से भी एक्सपीरियंस आपको अच्छा मिलेगा। तो इसमें क्या है ना, सेम है जैसे हीरा 4 प्रो था वैसा ही सेम है, बस इसमें वोकल थोड़ा आपको कम मिलेगा। हीरा 4 प्रो से वोकल कम मिलेगा, बेस बराबर दोनों का सेम है। इसमें 135 मैग्नेट डबल कॉइल है, 5 इंच ट्विटर 5 इंच मिड रेंज। उसमें 2 मिड रेंज मिलता था हीरा 4 प्रो में, इसमें 1 मिड रेंज। इसमें भी डबल साइड, मतलब 4 आपको सब वूफर एज सब वूफर यूज किया गया है। तो चलिए हम इसको आउटडोर में आपको सॉन्ग प्ले करके दिखाते हैं और साथ में आपको नेक्स्ट वीडियो में हीरा 4 प्रो के साथ इसका कंपैरिजन करेंगे। उसके बाद फिर इसका टीयर डाउन करेंगे, उसके थर्ड, मतलब इसका ये सेकंड वीडियो हो गया, थर्ड फोर्थ वीडियो में इसका टीयर डाउन करेंगे। साथ में हीरा 4 प्रो का भी रहेगा, दोनों को एक साथ टीयर डाउन करेंगे और दोनों के कंपोनेंट के एक साथ हम आपको दिखाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने सॉन्ग टेस्टिंग का। Tonight, we're not just testing speakers, we're testing your very soul. Get ready to feel the earth shake, your chest rumble, and the floor vibrate like never before. Every drop, every wobble, every thump is pure power, straight from the heart of the bass. This is the ultimate bass battle. No limits, no holding back.
complete. Now close your eyes and feel the vocal. माना जान है तू मेरे वास्ते, माना जान हूँ मैं तेरे वास्ते। DJ SMK. तो गाइज़ हमने अपना जो हीरा 6 प्रो था उसका मतलब सॉन्ग अभी प्ले करके सुनाया। इसमें क्या है ना कि जो वोकल है, मैंने पहले ही बताया था हीरा 4 प्रो से वोकल इसका कम है। बेस तो ठीक है, बेस मतलब अच्छा खासा बेस है। इसमें डबल कॉइल दिया है, पहले ही मैंने बताया। लेकिन इसका जो वोकल है, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो लगा हुआ है हीरा 4 प्रो में आपको 3 लगे हैं, मतलब 2 मिड रेंज लगे हुए हैं और 1 ट्विटर लगा हुआ है जो वोकल को बढ़ाने का काम करता है। लेकिन इसमें 1 मिड रेंज और 1 ट्विटर ही लगा हुआ है, जिसके कारण है ना वोकल थोड़ा, जैसे ही बेस बढ़ता है ना वोकल थोड़ा मिसमैच हो जा रहा है। और इसमें आपको जैसे ब्लूटूथ कनेक्टिविटी आपने वीडियो में देखा होगा, कभी कभी छोड़ दे रहा है, जबकि मेरा लगभग मुश्किल से 2-3 मीटर के बाद ये मेरे यूनिट में प्रॉब्लम है। बताइएगा कमेंट में, अगर जिसके पास हीरा 4 प्रो गया है, सॉरी 6 प्रो, वो थोड़ा दूर जा करके एक बार टेस्ट कीजिएगा कि आपका छोड़ रहा है या नहीं, क्योंकि मेरा लेटेस्ट फ़ोन भी है और ये लेटेस्ट मॉडल भी है। तो जैसे ही थोड़ा सा भी दूर जाते हैं तो इसका छोड़ दे रहा है, पता नहीं क्यों। मेरे फ़ोन में भी, मतलब मेरा फ़ोन Vivo X200 Pro है, उसमें भी छोड़ रहा है, पता नहीं। एक चीज़ और बताना था, अगर आपको अपना ये जो लाइट है इसको चेंज करना है तो बस चेंज कर सकते हैं। ये जो जीरो देख रहे हैं, जीरो को प्रेस करके रखिए, देखिए डिज़ाइन चेंज हो गया। फिर ये आपका दूसरा डिज़ाइन हो गया, देख सकते हैं। अब ये आपका दूसरा मोड हो जाएगा, सॉरी ये देखो, ये दूसरा मोड हो गया, ये फिर दूसरा मोड हो गया, देख सकते हैं। फिर उसके बाद ये हो गया दूसरा मोड, ये पीला पीला ये चल रहा है। फिर आपका ये हो जाएगा दूसरा मोड, ये रेड है पूरा, पता नहीं दिख रहा है, हाँ दिख रहा है, रेड हो जाएगा पूरा। और ये पूरा ग्रीन, ये अलग है। मतलब हर मोड, मतलब हर एक क्लिक पे अलग अलग आपको मोड मिलते रहेंगे। आप देखते हैं कौन सा मोड। अब ये देखो, पहले अप जा रहा था, अब डाउन जा रहा है। बस आपको जीरो को थोड़ा देर टीप के रखना है। और सारे जो हमने सॉन्ग प्ले किए हैं वो जैज़ मोड में किए हैं, क्योंकि जैज़ मोड में ही बाहर के जो वोकल होते हैं अच्छे खासे मिलते हैं इसमें। और एक बार टिपोगे तो बंद हो जाएगा। ये देखो, ये दूसरा मोड हो गया। बहुत सारे मोड है भाई, मोड ही मोड पड़े हैं। अब देखो पूरे लाइट ही बंद हो गए। आपको बस ये जीरो को थोड़ा देर क्लिक करके रखना है, आपका हो जाएगा काम। एक चीज़ और प्रॉब्लम है थोड़ा सा, मतलब थोड़ा सा क्या है ना, कभी कभी किसी सॉन्ग पे बेस डिस्टॉर्शन करता है। मतलब कभी कभी, ये नहीं कि हर सॉन्ग पे, कोई सॉन्ग पे बेस डिस्टॉर्शन करता है। जैसे हीरा 4 प्रो में था, किसी भी सॉन्ग हीरा 4 और हीरा 3, सॉरी हीरा 4 प्रो और हीरा 3 मैंने रखा था, उसमें किसी भी सॉन्ग में बेस डिस्टॉर्शन नहीं करता था। लेकिन इसमें क्या है, अभी मैंने एक मतलब सॉन्ग बजाया हुआ है, आप लोग देख लीजिएगा, उसमें एक सॉन्ग थोड़ा सा बेस डिस्टॉर्शन करता है। तो आपको जानकारी होगा, नेक्स्ट वीडियो में आपको हीरा 4 प्रो के साथ इसका कंपैरिजन मिल जाएगा। उसमें अगर कुछ मतलब होगा, मतलब कुछ भी प्रॉब्लम होगा तो उस वीडियो में हम बता देंगे। तो चलिए अपने इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। जय हिंद, जय श्री राम।